तो हेलो दोस्तों, मैं वहाँ से राजा और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। साथ देख पा रहे होंगे हीरो पैशन प्रो है दोस्तों। इसमें प्रॉब्लम है, इसका जो है प्रॉब्लम पहले हम बताएंगे नहीं, आपको समझना है कहाँ से दिक्कत। तो यहाँ पर जो है फट फट आवाज़ कर रहा है। यहाँ पर गाड़ी को स्टार्ट के बता दें, चाबी को इस तरह साउंड करेंगे, बैटरी भी इसमें नहीं है और गाड़ी को किक से स्टार्ट मारेंगे। यहाँ पर दिखा दें इस जगह पे आवाज़ सुनिए आपने। आ रहा है थोड़ा पड़ा यहाँ पर दिख आप देख पा रहे हैं यहाँ पे गाड़ी को ऑफ कर देती। तो ये साउंड क्या का है दोस्तों, यहाँ पर जो है हेड जो है इसका पूरा तरह से लीक है। यहाँ पर देख पा रहे पूरा गिल्लापन है, ये नीचे के ओर से लीक है और यही हेड जो है कंप्रेसर वीक कर रहा है, वही जो है फट फट आवाज़ कर रहा है। तो दोस्तों इसको क्या करना पड़ेगा, इसको जो है खोल के, इसका गैस्केट जल गया है, इसका गैस्केट को चेंज करना पड़ेगा। तो चलिए इस हेड को ओपन करते हैं। ओपन करने के लिए नॉर्मल आप लोग को पता ही है, साइलेंसर को ओपन करेंगे, कार्बोरेटर का जो है फ्लैंज को ओपन करेंगे, उधर टाइमिंग चेन को ओपन करेंगे और हेड को बाहर लेंगे। तो चलिए सारा कुछ ओपन कर लेते हैं, लाइगार्ड वगैरह इसको ओपन करते हैं और आपको बताते हैं प्रॉब्लम एक्चुअली यहाँ से है कि नहीं। तो 100% यहाँ से प्रॉब्लम है। तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर दिखा दें आपको, यहाँ पर टाइमिंग चेन को भी ओपन कर चुके हैं, साइलेंसर को भी ओपन कर दिए हैं, ये हमारा जो है कार्बोरेटर वाला इसको भी ओपन कर दिए। तो ये 4 नट है दोस्तों, इसको ओपन करते हैं, हेड को बाहर लेते हैं। तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर चारों 10 नंबर नट है, चारों को ओपन कर चुके हैं। इस बार हेड को बाहर लेते हैं, सारा कुछ आपको लाइव बताएंगे कि कितना यहाँ पर जो है हमारा हेड गैस्केट जल गया किस तरह से, वो सारा कुछ दिखाएंगे। इस तरह से निकाल लेते हैं, आपको बताते हैं। देखिए हेड मेरा निकल चुका है और ये है हमारा हेड गैस्केट यहाँ पर। चलिए इसको बाहर ले लेते हैं। तो यहाँ पर दिखा दें आपको, यहाँ से हमारा जो है हेड गैस्केट लीक है, ये पूरा तरह से देख पा रहे हो, यहाँ जल गया है। ये साइड दिखा दें, ये पूरा ब्लैक पड़ा है, तो यहाँ से लीक हो रहा है, पूरा यहाँ का कलर निकल गया, देख पा रहे हो। तो बस ये नीचे का साइड से ही लीकेज था, दिख पा रहा होगा, पूरा तरह से डैमेज हो चुका है। बाकी इसमें कोई इशू नहीं दोस्तों, थोड़ा बहुत मोबिल भी उठा रहा है, पर हमारा जो काम है, जो करने बोला है वही हम करेंगे। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, नया हेड गैस्केट को डालेंगे और नया हेड गैस्केट डालने के बाद आपको दिखाते हैं किस तरह का इसका जो है साउंड सही होता है नहीं। तो चलिए नया हेड गैस्केट को इसमें डालते हैं। तो यहाँ पर दिखा दें, ये हमारा हाफ पैकिंग किट है, दिख पा रहा होगा। इसका रेंज है दोस्तों, यहाँ पर दिखा दें आपको, प्रिंट इसका 104 रुपये लिखा हुआ, दिख पा रहा होगा। तो दोस्तों इसका हेड गैस्केट जो है फाड़ के निकाल लेते हैं इसको। तो इसमें जो है सिर्फ हमारा को ये हेड गैस्केट डालना है, ये देख पा रहा होगा। तो ये परफेक्ट तरह से है, इसमें बॉन्ड लगाएंगे और परफेक्ट तरह से लगा लेंगे। तो चलिए इसको बॉन्ड लगा के इसको लगाते हैं। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं नया वाला हेड गैस्केट को इसमें लगा चुके हैं। और दोस्तों ये हेड को अटैच करते हैं परफेक्ट तरह से और इसको पूरा तरह से फिटिंग करते हैं। उसके बाद आपको दिखाते हैं कैसा साउंड है। तो फटाफट लगा लेते हैं, सारा कुछ नॉर्मल है लगाना। तो इसको फटाफट फिट कर लेते हैं, आगे का आपको बता दें। दिखा दें मुकम्मल तरह का हेड वालों सारा हेड को जो है चढ़ा चुके हैं मुकम्मल तरह से दोस्तों। गार्ड वगैरह सारा कुछ लगा दिए हैं। फाइनली गाड़ी को स्टार्ट करेंगे, आपको बताएंगे ये प्रॉब्लम इसका सॉल्व हुआ नहीं हुआ। चाबी को यहाँ पर ऑन करेंगे, यहाँ पर किक से स्टार्ट मारेंगे। यहाँ पर दिखा दें, देख पा रहे हैं गाड़ी स्टार्ट करने का यहाँ साउंड सुना दे आपको, देख पा रहे हैं बंद हो। तो यहाँ पर गाड़ी को ऑफ कर देते हैं दोस्तों। इसका टाइमिंग चेन में भी साउंड है, प्लस गाड़ी धुआं भी मार रहा है थोड़ा बहुत। पर जो हमारा कस्टमर है, गाड़ी का ओनर, वो बोला था हमारा जो लीकेज है वो वाला काम कर दें। तो उसका हेड गैस्केट बदल दिए, परफेक्ट तरह से हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से जो है टेक्निकल वीडियो डालते रहते हैं अपने चैनल में। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और हमारा बेल आइकन को ऑन करो ताकि हमारा वीडियो आप तक पहुँचते रहे। तो आज तक के वीडियो यहीं करते हैं एंड।